हाँ देखिए ये इसके साउंड का बॉक्स लेने आए हैं। हाँ भैया आप कै पीस बॉक्स लेके गए हैं? 3 पीस लेकर गए हैं। कहाँ से आए हैं आप? दूसरा गांव से। हाँ। ये चौथा बॉक्स लेने आए हैं आप? हाँ चौथा लेने आए हैं। क्या काम करते हैं आप? वही ऑर्केस्ट्रा वाला काम करते हैं। आप बॉक्स से एकदम संतुष्ट हैं? एकदम संतुष्ट है। 3 बक्सा ले गए हैं, 6 बज रहा है इसीलिए तो बक्सा ले जा रहे हैं आपके पास। अच्छा चलिए ठीक है। जो भी आप कुछ कहना चाहते हैं कस्टमरों को? हाँ हम चाहते हैं कि भाई जो भी आए यहाँ पर उनको साउंड अच्छा चाहिए तो यहाँ जैसे हमको दे रहे हैं भाई उससे मिलेगा सबको डिस्काउंट में रेट में मिलेगा आपको। चलिए ठीक है। अच्छा मतलब बॉक्स एकदम संतुष्ट है आप? एकदम बहुत सुपर।